Sairam, class 4, welcome to your EBS class. So, all of you are enjoying learning about the different kinds of flowers, their shape, their color, their design, their origin. And I think that all of us love flowers, smelling, decorating, worshipping, in medicines, in other field, flowers are used. So yesterday we have learned that the valley of flowers is in the Uttaranchal. When we go to Haridwar and Rishikesh, then after Devprayag, the valley of flowers come. And you should visit valley of flowers in the month of June to September. It is good for valley of flowers to visit. It is good for all of us to visit the valley of flowers in these months, because at that time the whole valley is covered with the different kinds of flowers: blue, red, yellow, orange, pink, purple, all white, all kinds of flowers. So today we will learn little bit about the Madhubani paintings. Madhubani paintings, these are the famous paintings of Bihar. आजकल आप बिहार का नाम देख रहे होंगे ना, टीवी में आ रहा है, वहां पर फ्लड आया हुआ है ना. तो मधुबनी इज अ स्मॉल प्लेस इन द बिहार, एंड द मधुबनी पेंटिंग हैज गॉट इट्स नेम फ्रॉम द प्लेस मधुबनी, बिकॉज मधुबनी पेंटिंग्स आर मेड इन द मधुबनी प्लेस. So it's got its name as the Madhubani painting, and these are the world class famous painting. See, see, the design in the picture is called Madhubani. This design you are seeing in your book also. All of you opened your book to fill the question and answers. These are the Madhubani paintings. Bird is visible, flower is visible. It is a very old form of folk art. Folk art means which we have learned from our grandparents, and our grandparents had learned from their grandparents, and those grandparents have learned from their grandparents or parents. And it is just like a tradition, a custom, जो हम अपने दादाजी से, दादाजी ने उनके दादाजी या पिताजी से, उनने उनके दादाजी या पिताजी से सीखी है, और एक परंपरा के रूप में, एक रीति रिवाज के रूप में वो चली आ रही है और जनरेशन टू जनरेशन चली आ रही है. ओके, डू यू नो वाई इट इज कॉल्ड मधुबनी? आपको पता है, मैंने अभी बताया ना आपको, देयर इज अ डिस्ट्रिक्ट इन बिहार कॉल्ड मधुबनी. Here, during festivals and happy occasions, the walls of the houses and their courtyards are painted with such pictures. So, Madhubani painting have got its name from the district or from the place Madhubani, which is in the Bihar. And here the people on the happy occasions, on the festivals like Deepavali, Holi, and other festivals, and on happy occasions like wedding, birthday, or birth of a child, happy occasions, they paint the walls of the houses and the courtyards. These paintings are made out of paste of powdered rice in which color has been mixed. How these paintings are made? The rice is grinded, the powder of the rice is made, then the water is mixed with it, then the paste is made, and then the colors are mixed into it, and then the paintings are made. The colors used in Madhubani painting are very special too. So what is the speciality of the colors? To make them indigo, that is neel. Neel jante ho na aap log, jo kapdon mein dete hain indigo, turmeric, turmeric yani haldi,
natural colors, colors from flowers and trees etc. are used. तो इन पेंटिंग्स को बनाने में नेचुरल कलर्स का यूज होता है, जैसे इंडिगो या नील, टर्मरिक, हल्दी एंड द कलर्स फ्रॉम द फ्लावर्स एंड लीव्स ऑफ द ट्रीज. द पेंटिंग शो विच पिक्चर्स आर शोन ह्यूमन बीइंग्स, एनिमल्स, ट्रीज, फ्लावर्स, बर्ड्स एटसेट्रा. ओके, सी जैसे कपड़ों पे, बेडशीट्स पे या फिर फ्लावर पॉट में. यहाँ पे आपके बुक में एक बहुत ही खूबसूरत फूलों की डिजाइन दी गई है, जिसमें फूल, पत्ती, जानवर, पक्षी इत्यादि की आकृतियां बनाई गई है, और इस तरह की पेंटिंग को कहते हैं मधुबनी पेंटिंग. मधुबनी पेंटिंग एक बहुत ही पुराना फोक आर्ट है. फोक आर्ट जिसमें ये एल एफ ओ एल एल साइलेंट होता है, हम इसे फोक आर्ट बोलते हैं. फोक आर्ट वो होता है जो हम अपने दादा से, परदादा से, जनरेशन आफ्टर जनरेशन सीखते आए हैं, जो हमारे कल्चर को और हमारे ट्रेडिशन को दिखाता है और जो कई सालों से हमारे देश में चलता आया है. हमें ऐसी चीजों को भूलना नहीं चाहिए, सीखना चाहिए और अपने आने वाली पीढ़ियों को भी सिखाना चाहिए. डू यू नो व्हाई इट इज कॉल्ड मधुबनी? क्या तुम्हें पता है कि इस पेंटिंग का नाम मधुबनी कैसे पड़ा? क्योंकि ये पेंटिंग जहाँ से शुरू हुई है इसको उसी जगह का नाम मिला है. हमारे देश के राज्य बिहार में ही एक डिस्ट्रिक्ट है जिसका नाम है मधुबनी. यहाँ पे पर्पल कलर का डिस्ट्रिक्ट मधुबनी डिस्ट्रिक्ट. Can you see the Madhubani district? See my cursor, red mark is also there. This is Madhubani district in the Bihar. This is Bihar. है और ये है बिहार का मैप. इसी डिस्ट्रिक्ट में मधुबनी पेंटिंग शुरू की गई थी और तब से इसी पेंटिंग का नाम मधुबनी पेंटिंग पड़ गया. यहाँ के लोग खुशी के मौके पे, त्योहारों के समय पे अपने घरों के बाहर फूल पत्तियों के डिजाइन बनाते हैं और सुंदर सी पेंटिंग बनाते हैं, जिससे उनका घर दिखने में एकदम खूबसूरत लगता है. और ये पेंटिंग इसीलिए भी खास है क्योंकि इसको चावल के पाउडर से बनाया जाता है. चावल को अच्छे से पीस कर एकदम पाउडर बना लिया जाता है, फिर थोड़ा सा पानी मिक्स करके उसको पेस्ट बना लिया जाता है, जिससे पेंटिंग करने में इजी हो. और कलर करने के लिए भी इसमें एकदम नेचुरल कलर्स का ही यूज किया जाता है. नीले रंग के लिए इंडिगो या फिर नील का इस्तेमाल किया जाता है, पीले रंग के लिए हल्दी का इस्तेमाल किया जाता है. दिस पेंटिंग शोज ह्यूमन बीइंग्स, एनिमल्स, ट्रीज, फ्लावर्स, बर्ड्स एक्सेट्रा. है ना ये खूबसूरत पेंटिंग? आप भी अपने लिए एक खूबसूरत सी मधुबनी पेंटिंग बना सकते हैं. और सॉरी फॉर द इंटरप्शन चिल्ड्रन, दैट वाज इन द वीडियो एंड सी यू कैन डिजाइन योर ओन मधुबनी पेंटिंग, ड्रॉ योर ओन डिजाइन इन योर नोटबुक एंड कलर इट एज वेल. सो यू कैन डिजाइन इन योर नोटबुक एंड शो मी. यू कैन व्हाट्सएप इट इन माय ग्रुप. लुक एट द डिजाइन मेड बाय योर फ्रेंड्स एज वेल. And if your friends have made and send it in class WhatsApp group, on the fourth class WhatsApp group, you can make your own design and send it. Color it also. Okay? उसे कलर कर सकते हैं. Draw your own design in your notebook and color it as well. The world of flower. Here are some pictures of flowers. Mark a right on the flowers which you recognize. Write their names too if you know. Number first. ये फ्लावर इस मौसम में बहुत होता है. कौन सा है? हिबिस्कस. करेक्ट. दिस इज फेमस फ्लावर रोज. दिस इज सनफ्लावर. दिस इज मैरीगोल्ड ऑरेंज कलर्ड. दिस इज चंपा. दिस इज सदाबहार. दिस इज तुलसी. दिस इज जैस्मिन और मोगरा. दिस इज ऑल्सो मोगरा और White rose. यहाँ पे कुछ फूलों की तस्वीरें दी गई हैं, जिन फूलों को आप पहचान सकते हैं उन सभी के नाम लिखिए और बॉक्स में एक टिक मार्क लगाइए. तो पहला फोटो है हाइबिस्कस. ये बहुत ही कॉमन है. कुछ कुछ लोग इसे चाइना रोज भी बोलते हैं. आपने इसको जरूर देखा होगा. सेकेंड वन इज रोज. अगेन दिस इज वेरी कॉमन इन आवर गार्डन. हम सब ने देखा है. ये वाला है सनफ्लावर. ये है ऑरेंज कलर का मैरी गोल्ड. और नीचे है तुलसी, जो हम सभी के घरों में होता है. यह है नीचे जैस्मिन, जिसे हम हिंदी में मोगरा भी बोलते हैं. ऊपर इस वाले को बोलते हैं चंपा. इस फूल को भी बोला जाता है मोगरा.
और ये लास्ट वाला मुझे दिखने में व्हाइट रोज की तरह लग रहा है। तो अभी अपने जिन जिन फ्रॉम द पिक्चर्स गिवन अबव एंड अदर फ्लावर्स दैट यू नो गिव्स नेम्स ऑफ टू विच सो यू कैन नोट दिस पार्ट ऑफ द सेक्शन इन योर बुक। ओके सी फूलों को देखिए और उसके अलावा और जो फूलों के बारे में आप जानते हैं उन सभी फूलों को करेक्ट प्लेस में फिल इन द ब्लैंक्स कीजिए। जैसे द फ्लावर्स व्हिच ग्रो ऑन ट्रीज, जो फूल बड़े बड़े पेड़ों पे उगते हैं, जैसे गुलमोहर। व्हाट आर दीस? गुलमोहर एंड कदंबा। गुलमोहर फ्लावर्स आर रिच इन अ फूल। व्हेन यू गो आउट ड्यूरिंग द एक्टिविटी पीरियड, मेनी गुलमोहर ट्रीज आर देयर व्हिच आर ऑल कवर्ड विद द रेड और ऑरेंज कलर्ड फ्लावर्स। गुलमोहर और कदंबा, ये है गुलमोहर का पेड़ जिसे आपने जरूर देखा होगा। बड़े बड़े पेड़ों पर उगने वाले ऑरेंज कलर के फ्लावर्स जो पूरे पेड़ को ढक देते हैं उसे गुलमोहर कहते हैं। और ये है कदंबा के फूल जो क्रीम या फिर पीच कलर के होते हैं और देखने में एकदम पॉम पॉम बॉल की तरह लगते हैं। सेकेंड इज द फ्लावर्स विच ग्रो ऑन बुशेस, झाड़ियों पे उगने वाले रोज और मैरीगोल्ड। सो बुशेस मींस झाड़ियां, लाइक रोज एंड मैरीगोल्ड। उसके बाद है द फ्लावर्स विच ग्रो ऑन क्रीपर्स, जमीन पर। क्रीपर्स मींस द प्लांट्स, बिग प्लांट्स विच स्प्रेड ऑन द ग्राउंड। और रेंगने वाले पेड़ जिन पर फूल आते हैं, ऐसे फूल हैं मॉर्निंग ग्लोरी और अपराजिता फ्लावर। मॉर्निंग ग्लोरी दिखने में कुछ ऐसी होती है और अपराजिता के फ्लावर ब्लू कलर के होते हैं। अपराजिता को इंग्लिश में क्लिटोरिया भी बोलते हैं। नेक्स्ट इज द फ्लावर्स विच ग्रो ऑन वाटर प्लांट्स, पानी में। वाटर प्लांट्स मींस एक्वाटिक प्लांट्स विच ग्रो इन द वाटर, फेमस इज लोटस। करेक्ट, उगने वाले हैं लोटस और वाटर लिली। सो हियर यू कैन सी अ फोटो ऑफ लोटस और एंड दिस इज वाटर लिली। द फ्लावर्स विच ब्लूम ओनली एट नाइट, जो फूल सिर्फ रात को ही खिलते हैं। The flowers which bloom only at night are jasmine and rajanigandha. And these flowers, they have very nice fragrance to attract the insects. Okay? मिलते हैं जैसे जैस्मिन और रजनीगंधा। जैस्मिन के फूल तो हम सबने देखे हैं, हम इसका गजरा बना के अपने बालों पे भी लगाते हैं क्योंकि ये फूल रात में बहुत महकते हैं। और उसी तरह रजनीगंधा के फूल जो रात को ही खिलते हैं और बहुत ही बेहतरीन खुशबू फैलाते हैं। एंड लास्ट वन इज द फ्लावर्स विच ब्लूम इन द डे टाइम एंड क्लोजेस एट नाइट, जो फूल दिन में खिलते हैं और रात के समय बंद हो जाते हैं। ऐसे फूल है सूरजमुखी के फूल, सनफ्लावर और रात की रानी। इट इज नॉट लोटस, इट इज रॉन्ग लोटस, रात की रानी। ओके, सनफ्लावर एंड रात की रानी, जिसे इंग्लिश में लोटस भी बोलते हैं। तो यह है सनफ्लावर जो दिन के समय एकदम खिला खिला रहता है और रात के समय बंद हो जाता है। और यह है रात की रानी जिसे इंग्लिश में लोटस भी बोलते हैं। नाउ टेल मी, ऐसे कौन से फूल हैं जिसे तुम अपनी बंद आंखों से सिर्फ उसकी खुशबू से ही पहचान। मेनी फ्लावर्स और यू चिल्ड्रन गो आउट फॉर प्लेइंग इन द गार्डन, इन द स्कूल। मेनी फ्लावर्स यू मे रिकॉग्नाइज बाय देयर सेंट, व्हिच आर दोस? Like rose, jasmine, champa, etc. Which flower blooms all the year round? Like rose. Which flowers bloom only in certain months? जान सकते हो? तो ऐसे फूल हैं रोज और मोगरा। ऐसे कौन से फूल हैं जो साल भर खिलते हैं? Again rose and mogra, जो पूरे साल भर हमारे गार्डन में खिले हुए नजर आते हैं। तो फिर ऐसे कौन से फूल हैं जो सिर्फ कुछ ही महीने खिलते हैं, जैसे ट्यूलिप और मैरीगोल्ड? ये सिर्फ सर्दियों के मौसम में ही खिलते हैं। आर देयर एनी अदर ट्री और प्लांट व्हिच नेवर हैव फ्लावर्स? क्या कुछ ऐसे पेड़ आपने देखे हैं जिसमें कभी भी फूल नहीं आते? तो जैसे मनी प्लांट एंड पाइन ट्री। मनी प्लांट, ऑल ऑफ यू मस्ट हैव मनी प्लांट इन योर होम। इट कैन बी ग्रोन इन ओनली वाटर आल्सो। इट इज अ टाइप ऑफ क्लाइंबर। क्लाइंबर मींस हैविंग वीक स्टेम and which grow on some support. So money plant, लोग कहते हैं कि money plant लगाने से हमारे घर में पैसा आएगा. That's why the name is money plant. Money plants are planted in your garden or in your kitchen garden or in a flower pot or in a bottle filled with water. You must have money plant at your home. So have you ever seen flowers grown in the money plant? Never. And pine tree. मनी प्लांट और पाइन ट्री। पाइन ट्री में और मनी प्लांट में आपने कभी भी फूल नहीं देखा होगा।
Why this? Have you ever seen a board like this put up anywhere? क्या आपने This board do not pluck flowers. Why this board is plucked? Because generally people when they see flowers, they enter inside the garden and they pluck the flowers. It harms the, it damages the garden and the whole hard work which the gardener do to grow the flowers, to make the flower bloom is disturbed. Yes, I have seen this type of board in the gardens and the public parks. Do people pluck flowers even when this board is there? Generally, people do not pluck flowers, but sometimes some people pluck. Why do you think they do this? Why do you think they pluck the flowers? Because they are not aware of the fact that they should not do this, and they break the law when they pluck the flowers. कभी-कभी इस तरीके के बोर्ड को कहीं देखा है? आपने जरूर पार्क या गार्डन में इस तरीके के बोर्ड को देखा होगा, जिसमें लिखा होता है कि फूल तोड़ना मना है. Do not pluck flowers. Do people pluck flowers even when this board is there? नहीं, जब ऐसा बोर्ड होता है तो ज्यादातर लोग वहाँ पे फूल नहीं तोड़ते. Why do you think they do this? क्योंकि ज्यादातर लोग सब नियमों को मानते हैं, लेकिन कुछ कुछ लोग ऐसे भी हैं जो नियम नहीं मानते. What would happen if everybody plucked flowers? क्या हो? Then the garden will be damaged and the beauty of the garden and the gardener's hard work it will be disturbed. होगा अगर हम पेड़ के सारे फूल तोड़ लेंगे तो? अगर हम पेड़ के सारे फूल तोड़ लेंगे तो हमारा गार्डन रंग बिरंगा नहीं रहेगा और बिल्कुल भी खूबसूरत नहीं लगेगा. So children, these question and answer you have to note down in your book. Space is given. If enough space is not there, you can note down in your copy also. So I think this much is sufficient for today. We will discuss this chapter later tomorrow. I hope all of you have enjoyed this class. Thank you and Sai Ram. Join your hands for Shanti Path. Shanti, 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 Sai Ram.